हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने Vivo Y35 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आपको जो है ना यहाँ पे मैं कुछ छोटे-छोटे यहाँ पे रीज़न्स यहाँ पे बता देता हूँ, आप उन्हें पहले तो फॉलो कर लीजिए, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पर होता क्या है ना कि कई बार हमारा जो मोबाइल फ़ोन का जो ब्लूटूथ होता है, वो किसी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड रह जाता है, ठीक है ना। तो जिसकी वजह से हमारे मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, ठीक है। तो आपका अगर ब्लूटूथ किसी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड है तो आपको इसे बंद कर देना है, ठीक है। ये भी आपको ध्यान रखना है कि आपका मोबाइल फ़ोन अगर साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो इसे आपको बंद कर देना है, साइलेंट मोड को, ठीक है ना। अब यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान रखनी है, स्टेटस बार में आपको है ना ये एयरप्लेन मोड होता है। एयरप्लेन मोड अगर आपका चालू है तो आपको इसे बंद कर देना है, ठीक है ना। कई बार ऐसा होता है ना कि एयरप्लेन मोड भी चालू रह जाता है, ठीक है ना। अब यहाँ पर आपको एक चीज़ और चेक करनी है, देखिए डू नॉट डिस्टर्ब की जो सेटिंग होती है ना, स्टेटस बार में आइकन होता है, अगर ये चालू है तो इसे भी आपको बंद कर देना है, ठीक है। तो अगर डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग यहाँ पर आइकन नहीं मिलता है तो आपको करना क्या है कि आपको मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड ये साउंड एंड वाइब्रेशन पे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड ये डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग टैप करनी है। इसके अंदर आपको डू नॉट डिस्टर्ब सेटिंग के सामने एक बटन है, इसे टैप, ये अगर चालू है तो इसे टैप करके ऑफ कर देना है, ठीक है ना। तो ये मैंने आपको दो तरीके बता दिए डू नॉट डिस्टर्ब सेटिंग को बंद करने के, ठीक है ना। तो ये कुछ छोटी छोटी मैंने आपको बातें बता दी, इनका पहले आप देख लीजिए, कंफर्मेशन कर लीजिए, अगर ये चालू है ये सब तो या इन्हें आपको बंद कर देना है, ठीक है ना। अब दोस्तों इसके बाद आपको अगला प्रोसेस यहाँ पे करना क्या है कि आपको है ना अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है, ठीक है। अब देखिए मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट आप कैसे करेंगे, मोबाइल फ़ोन के साइड में ना पावर बटन होता है, पावर बटन को उंगली से दबा के रखना है तो आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन होगा छोटा सा इस तरीके का, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन मिलेगा। रीस्टार्ट पे आपको टैप कर देना है। इससे क्या होगा कि आपका मोबाइल फ़ोन जो है ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से क्या होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन में जो है ना कोई भी हैंगिंग की प्रॉब्लम होती है, ठीक है, स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम होती है, ऐसी बहुत सारी प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाती है फ़ोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है ना। अब दोस्तों इसके बाद आपको एक काम और करना है, देखिए आपके मोबाइल फ़ोन का जो नीचे की साइड स्पीकर होता है और जो ऊपर की साइड होता है ना, तो इन दोनों को आपको हल्के हाथों से साफ़ कर लेना है स्पीकर को। ऐसा होता है ना कि हम अपने फ़ोन को रेगुलर यूज़ करते हैं तो इनमें जो है ना स्पीकर के अंदर जो है धूल मट्टी जमा हो जाती है, तो इसको हल्के हाथों से साफ़ करना है स्पीकर को, ठीक है ना। अगर ज़्यादा प्रेशर या ज़्यादा ताकत नहीं लगानी, नहीं तो स्पीकर के अंदर के पार्टिकल्स डैमेज हो सकते हैं बिल्कुल ही, और ये स्पीकर बिल्कुल ख़राब हो सकता है, ठीक है ना। तो हल्के हाथों से साफ़ कर लीजिए। अब दोस्तों इसके बाद आपको अगला प्रोसेस यहाँ पे करना क्या है, देखिए आपको ना अपने मोबाइल फ़ोन का एक बार जो है सिस्टम यहाँ पे चेक करना है कि अपडेटेड है या नहीं है। कई बार ऐसा होता है मोबाइल फ़ोन के सिस्टम का अपडेट आता है, हमें पता नहीं चलता है, और सिस्टम अपडेट ना होने की वजह से हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ प्रॉब्लम आने लग जाती है। तो मोबाइल फ़ोन का सिस्टम अपडेट है या नहीं आप कैसे चेक करेंगे, इसके लिए मोबाइल फ़ोन का सबसे पहले इंटरनेट चालू रखिए। इसके बाद आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड ये सिस्टम अपडेट का ऑप्शन मिलेगा, इसे टैप करना है। इसके अंदर अगर आपको कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड एंड इंस्टॉल लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फ़ोन का सिस्टम अपडेट हो जाएगा और आपकी जो स्पीकर की साउंड की समस्या है वो खत्म हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों इसके बाद आपको आखिरी प्रोसेस करना है क्या है, देखिए अगर आपको ज़रूरत पड़े तो आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। अब देखिए फ़ोन को रीसेट कैसे करेंगे, मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसके अंदर आपको सबसे नीचे सिस्टम का ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको ये रीसेट ऑप्शन मिलेगा, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है, आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन यहाँ पर आपको रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये है कि आपके फ़ोन का जितना भी डेटा है ना, सारा का सारा डेटा आपको किसी दूसरे मोबाइल फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लेना है। और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फ़ोन की जो जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको ये नोट करके रख लेना है पहले, ठीक है। तो ये दो काम आपको पहले करने हैं फ़ोन को रीसेट करने से पहले। तो ये जितने प्रोसेस मैंने आपको बता दी सारी यूज़ करिए तो आपके फ़ोन की स्पीकर की साउंड की जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। अगर ये सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है स्पीकर की साउंड की, तो आपको करना क्या है, देखिए आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होगा वहाँ आपको चले जाना है, वहाँ पर आपको अपना फ़ोन दिखा देना है, तो आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सर्विस सेंटर वाले सॉल्व कर देंगे। क्योंकि मैं आपको इसलिए ऐसा कह रहा हूँ क्योंकि देखिए मैंने आपको जितने भी प्रोसेस बताए इस प्रॉब्लम के सॉल्यूशन मैंने आपको जितने ही बताए इस वीडियो में वो आपके मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं, ठीक है ना। अगर आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर में कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपके स्पीकर में प्रॉब्लम आ रही है तो आपको अपने फ़ोन को लेकर जो है ना सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा।